आज बात करते हैं सूर्य भेदी प्राणायाम के बारे में। सूर्य भेदी का अभ्यास कैसे होता है। सूर्य भेदी जैसे कि नाम से ही पता चलता है कि जो भी अभ्यास होगा इसका इफेक्ट जो होगा वो हीटिंग इफेक्ट होगा। आज बात कर लेते हैं कि सूर्य भेदी और चंद्र भेदी या फिर नोस्ट्रल्स का कैसे इफेक्ट पड़ता है हमारे प्राणायाम पर। अकॉर्डिंग टू हठ योग प्रतिपिका हकार कथित सूर्य ठकारश्चंद्र उच्यते सूर्य चंद्रमास योगिता हठ योग निगदते। इट मींस कि आपका जो राइट नोस्ट्रल है, जो आपका दायां नोस्ट्रल्स है वो सन को रिप्रेजेंट करता है और जो बायां नोस्ट्रल्स है वो मून को रिप्रेजेंट करता है। तो सूर्य भेदी अभ्यास में हम लोग क्या करेंगे कि राइट नोस्ट्रल से ब्रीथ को इन करेंगे, केवल राइट नोस्ट्रल से, लेफ्ट को क्लोज रखेंगे, ब्रीथ इन करेंगे, कुछ समय के लिए होल्ड करेंगे अपनी क्षमता के अनुसार और फिर उसे धीरे से लेफ्ट नोस्ट्रल से बाहर कर देंगे। एक बार कंफर्टेबल बैठ जाएंगे, देख लेंगे अभ्यास को। लेफ्ट नोस्ट्रल क्लोज, बाईं नासिका बंद रखें और धीरे से ब्रीथ इन करें थ्रू योर राइट नोस्ट्रल। श्वास को रोके, कुंभक करें और फिर धीरे से बाएं नोस्ट्रल से श्वास को बाहर करते हैं। अगेन एंड अगेन यू हैव टू टेक ब्रेथ विद योर राइट नोस्ट्रल्स। होल्ड करें और फिर कहने का तात्पर्य यह है कि जब भी आप पूरक करें वो आपका राइट नोस्ट्रल से ही होगा, दाईं नासिका से ही आपको श्वास को लेना है, उसके बाद कुंभक करना है, अपनी क्षमता के अनुसार उस समय कुंभक करें और फिर धीरे से आपको बाईं नासिका से लेफ्ट नोस्ट्रल से उसको बाहर कर देना है। लगातार आपको राइट नोस्ट्रल से ही ब्रीथ इन करना है और लेफ्ट से ही बाहर करना है। अब ध्यान रखें कि जो कुंभक है बीच में अपनी क्षमता के अनुसार करें, बाईं नासिका से आपको श्वास नहीं लेना है, ये ध्यान रखें। फिर से देखें, और जो रेचक होगा वो आपका लेफ्ट नोस्ट्रल से होगा। रिलीज। ध्यान रखने वाली अब इसमें बात यह है कि बार बार आपको राइट से ही इन करना है, क्योंकि इस अभ्यास को करने से आपका राइट नोस्ट्रल एक्टिवेट हो जाए और राइट जो है रिप्रेजेंट करता है सन को, सूर्य को। तो शरीर में क्या होता है कि गर्मी की वृद्धि होती है। बात करते हैं सूर्य भेदी के लाभ के बारे में। सूर्य भेदी का अभ्यास लो ब्लड प्रेशर वालों के लिए बहुत अच्छा अभ्यास है, जिनका रक्तचाप निम्न रहता है उनके लिए बहुत अच्छा अभ्यास है। साथ ही साथ जिनको वात संबंधी या कफ संबंधी विकार रहते हैं, वात संबंधी क्या होगा, जैसे नजला हो गया, जुकाम हो गया या फिर साइनोसाइटिस की प्रॉब्लम हो गई, खांसी हो गई, उनके लिए बहुत अच्छे अभ्यास है। अस्थमा के लिए बहुत अच्छा अभ्यास, श्वास संबंधी विकार है। और साथ ही साथ जिनको गैस्ट्रिक की से संबंधित विकार हैं, वात से संबंधित जिनको समस्याएं रहती हैं, जैसे कि गैस का बन जाना, और साथ ही साथ पैरालिसिस के लिए बहुत अच्छा, जॉइंट्स में पेन रहता है उनके लिए बहुत अच्छा अभ्यास है। आर्थराइटिस के लिए बहुत अच्छा अभ्यास है। इनको इसके वन ऑफ द बेस्ट प्रैक्टिस है। श्वसन संबंधी विकारों के लिए बहुत अच्छा अभ्यास है। अस्थमा के लिए मैंने बताया बहुत अच्छा अभ्यास है। ध्यान रखेंगे कि सूर्य भेदी का अभ्यास अब किनको नहीं करना चाहिए। बार बार मैं इस बात को बहुत फोकस करता हूँ कि किनको ये अभ्यास नहीं करना चाहिए। अभ्यास उनको नहीं करना चाहिए जिनका ब्लड प्रेशर हाई साइड है और साथ ही साथ जिनको पित्त संबंधी विकार है, जिनको एसिडिटी बहुत ज्यादा रहता है, उनके लिए अच्छा नहीं है ये अभ्यास। और साथ में गर्मी जिनको ज्यादा लगती है उनको भी अभ्यास नहीं करना चाहिए। ध्यान रखें, क्योंकि सूर्य भेदी एक सीजनल प्राणायाम है, तो गर्मियों में ये अभ्यास वर्जित है। ठंडे इलाकों में जो ठंडी जगह है वहां पर अगर आप टेम्परेचर कम है तो उन जगहों पर ये अभ्यास कर सकते हैं। तो ये था सूर्य भेदी का अभ्यास। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।